आज का टॉपिक है स्नीजिंग यानी छींके आना। छींके सभी लोगों को आती है। अगर एक या दो छींक आती है तो नॉर्मल है, लेकिन लगातार होने लगे तो ये परेशानी बन जाती है। हर्बल इलाज से वक्त रहते ठीक किया जा सकता है। नुस्खा नंबर 1, 1 चम्मच अदरक का रस लें। इसमें आधा चम्मच गुड़ मिलाकर दिन में 2 बार खाएं। नंबर 2, 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर पिएं। नंबर 3, सरसों का तेल नाक में 2 से 3 बूंद डालें और ऊपर की ओर खींचें। इस तरह का और भी वीडियो के लिए वाजिदी हर्बल को सब्सक्राइब करें।